मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे गाइस। जैसा कि आपको मैंने कल बताया था कि आज से 90 डेज़ नो कट चैलेंज स्टार्ट होने वाला है। हो सकता है मैं 90 डेज़ तक यहाँ हूँ या ना हूँ, वो बात तो बाकी बात है। लेकिन हम हैं अभी अपनी ऑटोमोबाइल लैब में गाइस, जहाँ देख सकते हैं आप हम इस जॉब पे सर्विस कर रहे हैं। इसकी बैटरी डेड है। और हाँ, कुछ करा तूने? आ रहा हूँ, रुक आ रहा हूँ। हाँ, राइट में घुमाएगा तो ऊपर को उठेगा। इसकी सर्विस करनी है, इसकी बैटरी चेंज करनी है हमने। और हमने यहाँ इसका एयर फिल्टर भी खोल रखा है, देख सकते हैं गाइस आप। एयर फिल्टर इसका यहाँ पे जो लगा हुआ है। फिलहाल ये हमारे ऑटोमोबाइल वाले सर की बाइक है और ये कार है गाइस, जिसका अभी हमने पंचर भी चेक कर दिया था गाइस। हम सब काम कर देते हैं। तो अभी ये स्टपनी है सर की, इसे चेंज करेंगे। उमेश भाई मिस्त्री बन गए हैं गाइस, देख सकते हैं। पंचर लगा रहे हैं गाइस, पंचर पॉलिटेक्निक करके पंचर लगा रहे हैं। पॉलिटेक्निक पंचर वाला उमेश भाई की स्टार्टअप है कुछ दिनों बाद, और अपना भी रहेगा साहिल रामगढ़िया सर्विस सेंटर। तो गाइस वो तो बहुत फ्यूचर की बातें हैं, लेकिन आज देख सकते हैं हमने क्या क्या सामान नहीं निकाल दिया है और पूरी अलमारी खोल दिया आज हमने अपने वर्कशॉप की। एक अभी बंद है और कुछ ऐसी है हमारी वर्कशॉप। यहाँ पे काफ़ी सारे इंजन भी पड़े हुए हैं गाइस, जो कि चलते हैं। हालांकि अभी हम इसे स्टार्ट नहीं कर रहे। ये देख सकते हैं इसकी भी बैटरी डेड है पूरी। मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। ये जो है ना गाइस, ये मशीन हाँ बिल्कुल सही लगा रखा। उठाता रहे बस, पूरी गाड़ी उठा दे। ये जो है ना गाइस, ब्रेक हॉर्स पावर जो आपकी गाड़ी की पता चलती है ना, वो इस मशीन से पता चलती है। जैसे जैसे आप इसे टाइट करते जाओगे ना, ये देखो गाइस, लोड बढ़ता जाएगा। और जितने लोड पे ये मशीन रुक गई, ये देखो जैसे अभी कितनी टाइट चल रही है। नहीं चल रही टाइट, अभी इसे ढीला करूँगा तो ये घूमने लग जाएगी। और ये जितने पाउंड पे या फिर ग्राम पे या फिर किलो पे ये सुई है, मतलब उतना ही हॉर्स पावर है बस उसमें। और हॉर्स पावर को हम वाट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। एक हॉर्स पावर कितने वाट बताए थे सर ने? रुक, ज़्यादा मत उठाना। नहीं उठी। हाँ उठा पे। हॉर्स पावर उस दिन एक हॉर्स पावर कितने वाट का बताया था सर ने उस दिन? परसों हैं 735 हॉर्स पावर। यही बताया था बेटा, 735 हॉर्स पावर ही होता है। गाइस अगर मैं गलत हूँ तो कमेंट करके मुझे भी बताओ, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है, याद भी नहीं रहती काफ़ी चीज़ें। और गाइस ये है डीजल इंजन और वो है पेट्रोल इंजन। वो पेट्रोल ही है ना? नहीं, वो भी ये वाला होंडा का पेट्रोल है ना गाइस। अगर आपको चेक करना हो पेट्रोल है कि डीजल है, वो इंटरकूलर से पता चल जाता है। इसमें इंटरकूलर भी नहीं है, तो ये पेट्रोल ही है। और देख सकते हैं यहाँ पे लिखा भी हुआ है पेट्रोल इंजन। और ये डीजल है, ये हम कैसे पता लगा सकते हैं? इसमें देखो गाइस इंटरकूलर है। ये देखो गाइस इंटरकूलर, ईजीआर भी लगा होगा इसमें। ये गाइस ईजीआर भी लगा हुआ है। ईजीआर डीजल में, पेट्रोल में भी लगा सकते हैं, लेकिन हम बताते हैं ऐसे ही क्योंकि ये पुराने टाइप के हैं। हमें पता चल जाता है गाइस, हमारी अंतरात्मा बोलने लग जाती है। हो गया भाई, ये ढीला हो गया, फ्री हो गया, उतार दे थोड़ा कर दे। गाइस आपने देखा, अभी हम इसकी सर्विस कर रहे हैं। सर अभी ऊपर चले गए हैं, हमें काम वाम दे के ना, बता के सर को पता चल गया है। बाकी अभी हम इसकी बैटरी लाएंगे, ऑयल लाएंगे, एयर फिल्टर तो यहीं साफ़ कर देंगे हम। और अभी सर की हमने वो भी कर दी है, सिस्टम इसका बिठा दिया है, पूरा अलाइनमेंट बिठा दिया है। और एक सर हमारे वहाँ भी हैं, देख सकते हैं गाइस आप। हम पे नज़र रखी जा रही है कि हम कैसा काम करते हैं, सही काम करते हैं कि गलत काम करते हैं। बाकी गाइस 4 मिनट हो चुके हैं, ज़्यादा आपको नहीं खींचूंगा मैं, आपको टायर बदलता हुआ दिखा देता हूँ मैं। लो उमेश भाई, हो गया, फ्री है। ये पकड़ो तो एक बार, मेरे को दिखा दो एक बार यार वीडियो बनाते हुए। तो गाइस मैं यहाँ ऑटोमोबाइल आने से पहले एक गैराज में काम करता था, मैं फ्री में काम सीखता था। 1 पे है कि वाइड में? वाइड में सही आ रहा है? 1 पे वाइड, अच्छा सही आ रहा है, पूरा आ रहा है। तो गाइस मेरे को बहुत एक्सपीरियंस है गाइस इन सब चीज़ों का ना, तो आप समझ ही सकते हो।
उस टाइम पे मेरे को पैसे नहीं मिलते थे, इस टाइम पे भी मेरे को पैसे नहीं मिल रहे। उस टाइम पे भी मेरे को एक्सपीरियंस मिला, अभी भी एक्सपीरियंस ही मिल रहा है मेरे को गाइस। देख सकते हैं मैं इसकी भी सर्विस कर सकता हूँ क्योंकि मैंने काम किया ना गाइस हरियाणा ऑटोमोबाइल में। और मेरा दोस्त अंबर, अगर तू मेरे को देख रहा है भाई, थैंक यू सो मच, तेरी वजह से ये पॉसिबल है। अगर तू अपने पापा को ना बोलता सही में। अंबर वो मेरी वीडियो काफ़ी देखता है गाइस। तो टायर हमने लगाई दिया, आज आपको सिखा देते हैं कि टायर को कैसे लगाया जाता है। ठीक है गाइस, सर ने गियर में भी डाल रखी है। बाकी पहले हम इसे टायर को मिला देंगे क्योंकि लगभग मिल ही गया है। आ रही है ना गाइस मैकेनिक वाले लोग पूरे क्योंकि तुम्हारा भाई पूरा ट्रेंड मैकेनिक है, ट्रेंड, समझे कुछ गाइस। बाकी गाइस ये वीडियो बस यहीं तक थी गाइस। अभी हम उसकी सर्विस करेंगे, सामान लेने जाएंगे। ये वीडियो गाइस बस यहीं तक थी। अच्छी लगी तो लाइक करना, मैं अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं जल्दी गाइस, जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग, लव यू ऑल। बाकी रुक, अभी काटी तो नहीं ना, मत काटना अभी मत काटना। ये है नो कट चैलेंज है गाइस, इसमें मैं कट नहीं लगाता हूँ, अपनी लाइव दिखाता हूँ। बाकी इसकी एडिटेड वीडियो जल्दी आएगी गाइस, जल्दी ही एडिटेड वीडियो डाल दूंगा मैं इसकी, अब बना दूंगा और एडिट करके डालूंगा। मस्त वो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, सेल्फ नहीं लग रहा है, उसे सेल्फ मार के स्टार्ट करके दिखाएंगे। ठीक है, ओके बाय।